Now another example with respect to local variables, with respect to scope or memory representations. In that case, as we know, what is the default value for local variables, or local variables are initialized by garbage values. Here we are creating three variables in different blocks. X is created inside outer, Y is created inside inner. Again, we are creating separate inner block, which containing variable Z. But Y is initialized by 20, but Z is not initialized by any value. Therefore, as we know, but the default value for Z is garbage. We are solving this problem one by one. Before that, we are highlighting basics. In that case, means इस केस में interesting things क्या है? इस केस में आपको given क्या है? Suppose that if memory address of variable x is 100, then what is the value of y or what is the address of y? Same as inside z. इस केस में z के केस में कोई value नहीं इंस्टॉल नहीं किया, फिर भी इस केस में पूछा क्या है? What is the value of z? What is the address of z? Let's see, solve this problem one by one. First of all, we are executing this statement one by one. First of all, main function will be loaded inside stack memory. What do you mean by loading any function inside stack? Loading is nothing but in that case, it is a process of allocating memory space for main functions. Means here we are loading some main function with respect to some blocks like that. Here inside stack, main function got loaded. Next one. One by one. First of all, we are declaring variable x. Whenever execution control inside in outer blocks or main block, memory is allocated only for local variable of that block only. Is block ke saath associated local variables kitne? Only x. Therefore, memory will be allocated only for x. According to given condition, address of x is 100. Next one, what about remaining variables? Next one. After that, what is the default initial value of x? Default initial value of x is garbage. लेकिन जैसे ही इस statement का execution perform हुआ, इसके according x का initial value क्या होगा? अब x is initialized by 10. Next one, current statement execute होने के जस्ट और control का send होगा inside inner block. जैसे ही control inner block के अंदर send होगा, then again memory allocation perform करा in local variables of inner. मीन्स y के लिए एलोकेशन कब हो रहा है? जब कंट्रोल इनर ब्लॉक के अंदर सेंड हुआ. सेम एज y के लिए डी एलोकेशन कब हुआ? जब कंट्रोल इस इनर ब्लॉक से बाहर सेंड हुआ. फर्स्ट ऑफ ऑल, वी आर परफॉर्मिंग मेमोरी एलोकेशन फॉर y विद इनिशियल वैल्यू गार्बेज, बट आफ्टर एग्जीक्यूशन ऑफ दिस स्टेटमेंट y इज इनिशियलाइज्ड बाय 20. नेक्स्ट वन, करंट स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होने के बाद कंट्रोल सेंड होगा ऑन द नेक्स्ट स्टेटमेंट. अकॉर्डिंग टू नेक्स्ट स्टेटमेंट वी आर डिस्प्लेइंग वैल्यू ऑफ एक्स वाई. वैल्यू ऑफ एक्स इज 10 एंड वैल्यू ऑफ वाई इज 20. देयरफॉर आउटपुट इज डिस्प्लेड बाय फर्स्ट प्रिंट ऑफ स्टेटमेंट 10 20. अकॉर्डिंग टू स्लैश एंड कंट्रोल वी सेंड टू द नेक्स्ट लाइन, बिगिनिंग ऑफ द नेक्स्ट लाइन. नेक्स्ट वन, इन नेक्स्ट केस वी आर डिस्प्लेइंग address of x. In place of address of x, memory address of x will be replaced. According to diagram, address of x is 100, address of y is 98. Therefore, in place of first percent u, value replaced as 100. In place of second percent u, value replaced as 98. Therefore, final displayed message is 100 and 98. पर x का एड्रेस 100 गिवन है, देन y का एड्रेस x के बेस पर ऑब्जर्व करना पॉसिबल बिकॉज ऑफ प्रॉपर्टी ऑफ स्टैक. नेक्स्ट वन, इसके जस्ट बाद फाइनली से स्टेटमेंट या इस ब्लॉक का एग्जीक्यूशन कंप्लीट हो चुका है. एग्जीक्यूशन कंप्लीट होने जस्ट बाद कंट्रोल का सेंड हुआ आउटसाइड दैट ब्लॉक, आउटसाइड दैट ब्लॉक, और वी कैन से इनसाइड नेक्स्ट ब्लॉक. जैसे ही कंट्रोल इस ब्लॉक से बाहर सेंड हुआ, देन परफॉर्म क्या होगा? डी एलोकेशन फॉर y, because y is a local variable of that block. Therefore, we are deallocating this place. Means y ke case mein is location ka deallocation to perform ho chuka hai, lekin abhi bhi same place par contents kya available hai? As 20. But here 20 is again considered as like a garbage value because it is placed in placed inside unreserved memory allocation. Next one, after that statement, control again consent on the next block or see inside second block.
जैसे ही कंट्रोल इस ब्लॉक में सेंड हो देन अगेन मेमोरी एलोकेशन परफॉर्म कराएं फॉर वेरिएबल जेड. एज वी नो एनी वेरिएबल विल बी क्रिएटेड टॉप ऑफ द स्टैक. अभी करेंटली स्टैक के अंदर टॉप एलिमेंट क्या फाउंड हो रहा है एक्स. नेक्स्ट टाइम इन रिमेनिंग प्लेसेस पर अवेलेबल क्या सम अननोन वैल्यू. सिमिलरली 98 पर वाई के अकॉर्डिंग प्रीवियस केस में असाइन किया 20 इसलिए वाई का वैल्यू या 98 लोकेशन का वैल्यू ऑब्जर्व करना पॉसिबल जस्ट बिकॉज ऑफ प्रीवियस ऑपरेशंस. सेम है जब अनरिजर्व्ड प्लेस कौन सा है टॉप में 98 बिकॉज इट इज नॉट एलोकेटेड फॉर एनी वेरिएबल्स. इस प्रीवियस केस में जो लोकेशन पहले वाई के लिए एलोकेट हुआ था सेम लोकेशन फिर से एलोकेट किसके लिए हो जाएगा विद रिस्पेक्ट टू वेरिएबल जेड. देयरफॉर वी आर एबल टू ऑब्जर्विंग एड्रेस ऑफ जेड एंड वैल्यू ऑफ जेड. इस केस में जेड के अंदर कोई वैल्यू इनिशियलाइज नहीं किया फिर भी वाई के रिस्पेक्ट में जेड का वैल्यू ऑब्जर्व करना पॉसिबल. इसलिए जब नेक्स्ट स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होगा नेक्स्ट स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग डिस्प्ले क्या करा वैल्यू ऑफ एक्स वैल्यू ऑफ जेड. अकॉर्डिंग टू डायग्राम वैल्यू ऑफ एक्स इज 10 एंड वैल्यू ऑफ जेड इज 20. नेक्स्ट वन इसके जस्ट वन जब नेक्स्ट प्रिंट ऐप को चांस में अगेन डिस्प्ले करा है एड्रेस ऑफ एक्स मेमोरी ऑफ मेमोरी एड्रेस ऑफ एक्स इज 100 मेमोरी एड्रेस ऑफ जेड इज 98 लाइक दैट. देन नेक्स्ट रिजल्ट इज 198. अब रियल एलोकेशन केस में जब इस प्रोग्राम को आप रियली एग्जीक्यूट करोगे रियल में एक्स का एड्रेस ऑब्जर्व करना पॉसिबल नहीं. लेकिन वन थिंग क्लियर है अगर एक्स का एड्रेस 100 है देन 100% वाई का एड्रेस क्या हुआ 98. सेम है जेड का एड्रेस क्या हुआ ऑल्सो 98. अगर वाई का वैल्यू 20 देन 100% जेड का वैल्यू क्या है इस केस में ऑल्सो 20. मीन्स इस केस में ये पर्टिकुलर वैल्यूज कैसे आएंगे एग्जैक्टली सेम.